Good morning students. Aji ame class 10 ro real numbers chapter ro exercise 1.2 koriba. Exercise 1.2 2 jehetu achi matra eti dita varieties of question achi. To dita varieties of question kon na 80 gote tumku pacharibo ki find the HCF and LCM using kon fundamental theorem of arithmetic. Tahale ame ebe padiba fundamental theorem of arithmetic kon and tar application hela finding the HCF and LCM using fundamental theorem of arithmetic hela eta la first variety of question. Second variety of question hela tumku kahithibo kichu gote number deithibo tar to the power n deithibo check karo se number ta end with 0 or not mane number ta last digit ta 0 ochina nahi but the time variety of questions in exercise 1.2 of real numbers hela to ame ebe start kariba. First of all, fundamental theorem of arithmetic kon fundamental theorem of arithmetic kon clear to fundamental theorem of arithmetic hala koile any composite number means what jo number ta prime hai theek hai ye koile any composite number also you can also say that any number can be written as product of prime powers माने product prime number मान को power और product रे लिखी हुई थी वो मुझे बोलने को टेक example दे ले तुम्हारा आंसर इसलिए बुझे हुए for example वो LCM दर हवा पे जाऊँ जी 18 मुझे कुछ 18 वाले number दे ली clear तो 18 तक वो LCM दर कौन लिख पड़ी भी ना 2 9 तब रे 3 3 3 1 clear इटा लगता है LCM तो 18 को हम कौन लिख पड़ी भी ना 18 equals to 2 into 3 into 3 clear it is 3 da keta times achi 2 times and exponent form le kon likh pari bi na 2 into 3 to the power 2 means 3 square tale 18 ko likhi hela 2 into 3 square okay 2 kich power nahi mane 1 to 2 gote prime number clear 3 gote prime number janicho ame to fundamental theorem of arithmetic says that any number can be written as product means a multiply product of kahan product na prime number mana ko power product product of prime powers clear fundamental theorem of arithmetic says that any number can be written as product of prime powers clear product of prime powers ne likhi hotuwa clear eta la fundamental theorem of arithmetic to yaar application kon na our first variety of questions the first variety of question kon thila पचारी वो सपोज फाइंड द एचसीएफ एंड एलसीएम फाइंड द एचसीएफ एंड एलसीएम ऑफ एनी टू नंबर्स गुड है तो फॉर एग्जांपल देखिए इधर 12 एंड 30 ठीक है जी तो फाइंड द एचसीएफ एंड एलसीएम ऑफ 12 एंड 30 यूजिंग फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक ठीक है जी इट इज द फर्स्ट वैरायटी ऑफ क्वेश्चन द नंबर कौन देखिए 12 12 को हम प्रोडक्ट ऑफ प्राइम पावर्स रे कोन लिखि परबा ना 12 को हम लिखि परबा 2 6 2 3 दैट मींस 2 टू द पावर 2 इनटू 3 12 को हम प्रोडक्ट ऑफ प्राइम पावर्स रे लिखि देले सेकंड नंबर पर सेकंड नंबर को भी लिखिबा प्रोडक्ट ऑफ प्राइम पावर्स रे ना 30 दिया छै 30 को कोन लिखि परबे ना 2 15 3 5 हम 30 को लिखि परली 2 इनटू 3 इनटू 5 क्लियर तो एटा ला कोन हम ताको प्राइम पावर्स रे लिखि देले तो एटा हम अप्लाई कर देले कोन फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक त हम एचसीएफ केमती बाहर करबा ना एचसीएफ हला एचसीएफ बाहर करे पई हम एई दिगन नंबर रो प्राइम फैक्टर्स जो बाहर करिले ताको भीतर कॉमन नबा म्यूचुअल शेयरिंग जो नंबर कॉमन अछि ताको भीतर सेटा नबा फॉर एग्जांपल एठी 12 रे 2 केते थरो अछि 2 थरो अछि एठी 30 रे 2 केते थरो अछि थरे अछि ताबा भीतर कॉमन कोन हला थरे तो गोटे 2 मु नेली क्लियर इनटू तो एठी 3 केते थरो अछि थरे तळे 3 केते थरो अछि थरे तो ताबा भीतर कॉमन केते थरे तो गोटे 3 नेली क्लियर बुझला ता इनटू एठी 5 केते थरो अछि थरे एठी 5 अछि की नाही तो कॉमन जीवो की ना तो मु 5 नै पारे भी नाही कॉमन तो एडाओ नै हला नै तो आ कुछ नंबर्स पे पहुंची नहीं तो बस एति की आसला के 2 3 तले एचसीएफ केते इसको 2 3 केते 6
क्लियर एचसीएफ जति बाहरला एचसीएफ हला दिला नाम प्राइम फैक्टर जो बाहरला ताको भीतर कॉमन न बाहर छि क्लियर तो एटाला एचसीएफ नाउ एलसीएम एलसीएम कोन हो ना एलसीएम हला ताको भीतर मैक्सिमम नंबर ऑफ पावर्स जोडा थिबो से जानिया हो क्लियर तो एटा केते होछि 2 दिथर होछि तळे 2 केथर होछि थरे त आमे कोनटा नबा ना 2 दिथर नबा मैक्सिमम ना 2 टू द पावर 2 क्लियर तापरे 3 एटी केथर होछि थरे एटी केथर थरे होछि थरे तो 3 थरे हि जीवो क्लियर 5 एटी केथर होछि थरे एटी नाही तो अधिका कोटा गोटे 5 तो 5 नै क्लियर दैट मींस इज इक्वल टू केथर 2 रो स्क्वायर दैट 4 इनटू 5 3 सा केते 15 तो 15 इनटू 4 हला 60 तर एलसीएम केते आसी गेल 60 तो एति की तुमको पास करिवार छि फाइंड द एचसीएफ एंड एलसीएम यूजिंग कोन फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक माने फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक को अप्लाई करि किना हम एचसीएफ एंड एलसीएम कैलकुलेट करि परिबा क्लियर एटी गोटे बढ़िया इंटरेस्टिंग रिजल्ट लाइक हो छि कोन ना आमे देखि परिबा एटी एचसीएफ को जदि हम एलसीएम संगे मल्टीप्लाई करिबा एचसीएफ इनटू एलसीएम को मल्टीप्लाई करले कोन आसीबो देखो चेक करो 6 इनटू 60 केते आसीला 360 क्लियर बुझला हमको गिवन नंबर कोन देखला 12 एंड 30 हम ताको मल्टीप्लाई करबा ए इनटू बी माने गिवन नंबर 12 इनटू 30 तो एटा भी आसीबो 360 तो एटा हमटे ए कोन बाहरला रिजल्ट ना एचसीएफ ऑफ द नंबर गिवन नंबर एंड एलसीएम ऑफ द गिवन नंबर ऑफ प्रोडक्ट इज इक्वल टू द टू गिवन नंबर्स ऑफ प्रोडक्ट दैट मींस ए इनटू बी रिजल्ट आसला ए इनटू बी इज इक्वल टू एचसीएफ ऑफ ए बी इनटू एलसीएम ऑफ एम क्लियर एकाला बड़ा इंटरेस्टिंग रिजल्ट कोन पे इंटरेस्टिंग ना तमे जते बड़ नंबर दे जेबो आ तमे फर्स्ट कोन करबो एचसीएफ कैलकुलेट कर दबो एचसीएफ का छोटा नंबर आसीबो तो एचसीएफ का कैलकुलेट करला परे एलसीएम पे आउ एटा चेक कर के देखियो को पड़िबो नि जति बड़ नंबर थिबा कोन करि परबा डायरेक्टली हम एटी बाहर कर दबा एलसीएम केमति बाहर करबा ना ए इनटू बी इक्वल टू एचसीएफ इनटू एलसीएम ताले एलसीएम कोन होबो ए इनटू बी डिवाइड बाय एचसीएफ कोन हो एलसीएम इक्वल टू ए इनटू बी एटा एचसीएफ इनटू एजी सपोर्ट कर कोन इज डिवाइड तो डिवाइड बाय एचसीएफ ए केते देखला हमर 12 इनटू बी केते देखला 30 डिवाइडेड बाय एचसीएफ केते 6 तो 6 5 30 एटा आसला 60 क्लियर आसला ने एलसीएम 60 हला तो एटा डायरेक्ट हम सब गोटे बाहर कर सला परे इधर एलसीएम और एचसीएफ कैलकुलेट कर ला परे और ता हम डायरेक्ट फार्मूला पके की भी बाहर करी पारिबा क्लियर तो एटा बहुत इंटरेस्टिंग रिजल्ट तो एटा ला तुमर फर्स्ट वैरायटी ऑफ क्वेश्चन बुझला क्लियर एति की तुम फर्स्ट वैरायटी ऑफ क्वेश्चन रे पचारिबो नाउ कम्स टू द सेकंड वैरायटी ऑफ क्वेश्चन जोटा की आवे बहुत इजी सेकंड वैरायटीज ऑफ क्वेश्चन तुम केमती पचारिथिबो कि चेक द चेक करो कि गोटे नंबर देथिबो तार टू द पावर n n स्विच 0 और नॉट माने एटा रे क्वेश्चन देथिबो तुमको चेक एमटी क्वेश्चन तो चेक तो 6 टू द पावर n n स्विच 0 माने ए नंबर 6 टू द पावर n नंबर टा एटा 0 रे n होची ने चेक कर क्लियर एटा तुमको पचाइ देबो आराम से इजीली आई परबो में तो हम जनरल पे एग्जांपल दो तो क्लियर हो जबो गुटे नंबर 0 रे n हेले कोन होए तो गुटे नंबर टा फॉर एग्जांपल हम ले 120 0 रे n होची ताको जो प्राइम फैक्टराइजेशन करीबी तले 2 केते होबो 260 2 केते होबो 30 2 केते होबो 15 3 केते होबो 5 तो ताकर प्राइम फैक्टराइजेशन जो आसीला देखो कोठ ना कोठ 5 निहाती आसीबो हला जदि गोटे नंबर टा 0 रे एंड होतबो तार प्राइम फैक्टराइजेशन रे 5 आसु थिबो कंपलसरी हला जदि 5 आसीबो नि तार सही नंबर टा 0 रे एंड हो नथिबो क्लियर हला तो हमको कहि छि 6 टू द पावर n n स्विच 0 बोली प्रूफ करो ठीक अछि ताले 6 टू द पावर n को हम कोन लिख परबा प्राइम फैक्टराइजेशन रे ना 2 इन 6 टू द पावर 2 इनटू 3 टू द पावर n क्लियर दैट मींस 2 टू द पावर n इनटू 3 टू द पावर n हला तो 6 टू द पावर n रो प्राइम फैक्टराइजेशन रे को थिबी तमर 5 आसीला कि ना प्राइम फैक्टराइजेशन आसीला खाली दिटा प्राइम नंबर 2 आ 3 5 आसी नहीं ताले ए 6 टू द पावर n नंबर टा n जहां भी नेचुरल नंबर दिया जाओ तो कोनसी भी जगह रे एटा 0 रे n होबो नहीं क्लियर काई कि ता प्राइम फैक्टराइजेशन रे 6 टू द पावर n रो प्राइम फैक्टराइजेशन रे कोडी भी 5 नहीं ताले 6 टू द पावर n फॉर जे कोनसी नेचुरल नंबर n दिया जाओ 0 रे n होबो नहीं
क्लियर चाहिए लिखि लबो सिंस सिंस इन द प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ 6 टू द पावर n does not contains contain 5 okay so 6 to the power n is will not 6 to the power n will not end with 0 ठीक अछि जेतु तार प्राइम फैक्टराइजेशन रे 5 नाही तो से पावर ता 0 रे n होबो नाही क्लियर एट अपर क्वेश्चन पछर 6 टू द पावर n कोइ छि 44 टू द पावर n कोइ पारे 7 टू द पावर n कोइ पारे 10 टू द पावर n कोइ पारे किछि भी कोइ पारे हैला तो एटा सेकंड वैरायटीज ऑफ क्वेश्चंस एटा बहुत इजी अछि तो एक्सरसाइज 1.2 रे जस्ट दीटा वैरायटी ऑफ क्वेश्चन अछि फर्स्ट वैरायटी ऑफ क्वेश्चन हला तोमरो फाइंड द एचसीएम एंड एफसीएम यूजिंग फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक सेकंड हला व्हिच वेदर ए नंबर टू द पावर n विल एंड विथ 0 और नॉट बहुत ही सिंपल अछि बहुत ही इजी अछि जदी तमर किछि डाउट्स रहइबो मते कमेंट सेक्शन रे पछि परिबो ओके okay?